ये मौलवी इस पेट्रोल पंप वाले को गाड़ी के अंदर आम की जूस डालने को कहता है। तब पेट्रोल पंप वाला उस गाड़ी के अंदर आम के जूस डालने लगता है। तभी ये तीनों लड़के देख लेते हैं और इसके पास जाकर कहते हैं, अरे भाई कहीं पागल तो नहीं हो गए हो, बाइक के टंकी में पेट्रोल की जगह पर आम के जूस डाल दिया। तो ये मौलवी कहता है, अरे तुम लोगों के जैसे हम मूर्ख थोड़ी ना है जो जिंदगी भर पेट्रोल वाला गाड़ी चलाएंगे। इस गाड़ी को मैंने बनाया है जो कि आम के जूस पर चलती है। तब ये तीनों हंसने लगते हैं और कहते हैं, बाइक में जूस तो डाल दिया, अब स्टार्ट करके दिखाओ। तभी ये मौलवी गाड़ी चालू करके इन्हें दिखा देता है और कहता है, दुनिया में इकलौती ये गाड़ी है जो कि केवल आम के जूस पर चलती है, और वो वहां से चला जाता है। तब ये तीनों लड़के कहते हैं, इस बाइक को हम खरीद लेते हैं और उसे विदेश में ले जाकर करोड़ों रुपए में बेचेंगे। और फिर ये तीनों लड़के उसके पास आकर कहते हैं, इस बाइक को कितने रुपए में बेचोगे? तब ये मौलवी कहता है, तुम लोगों से ना खरीदी जाएगी, ये बाइक मैं इसे पूरे 10 लाख रुपए में बेचूंगा। तब ये तीनों उस मौलवी को 10 लाख रुपए देकर बाइक खरीद लेते हैं। लेकिन अब जो हुआ उसे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में 5 बार आई लव मॉम जरूर लिखना। फिर गाड़ी स्टार्ट करते हैं तो गाड़ी स्टार्ट ही नहीं होता है। दरअसल वो मौलवी इन्हें चुना